बोल दो सियापत रामचंद्र की जय। सखी संग लय कुंवर तवे चली जनुराज मराल। देखत फिरय महीप सबे कर सरोज जय माल। बोल दो सियापत रामचंद्र की जय। तब राजकुमारी सखियों को साथ लेकर इस तरह चली मानो राजहंसनी चल रही हो। वह अपने कमल जैसे हाथों में जयमाला लिए सब राजाओं को देखती हुई घूमने लगी। बोल दो सियापत रामचंद्र की जय। जेहि दिस बैठे नारद फूली, सो दिस तेहि न बिलो की भूली हो। पुनि पुनि मुने उके सहिया कुलाही, देखी दशा हरे गन मुस्काई। श्री राम जय राम जय जय राम, सिया राम जय राम जय जय राम। जिस ओर नारद जी रूप के गर्भ में फूले बैठे थे उस ओर उसने भूल कर भी नहीं ताका। नारद मुनि बार बार उचकते और छटपटाते हैं। उनकी दशा देखकर शिव जी के गण मुस्कुराते हैं। बोल दो सियापत रामचंद्र की जय। धरे नृपे तनु ताहाँ गयऊँ कृपाला, कुंवर हरस में लेऊ जय माला। दुलहिन लय गेल अच्छी निवासा, नृपे समाज सब भयहु निराशा। कृपालु भगवान भी राजा का शरीर धारण कर वहां जा पहुँचे। राजकुमारी ने हर्षित होकर उनके गले में जयमाला डाल दी। लक्ष्मी निवास भगवान दुल्हन को ले गए। सारी राजमंडली निराश हो गई। बोल दो सियापत रामचंद्र की जय। मुनि अति विकल मोह मत नाठी, मन गिर गई छूटी जनुगाठी। तब हर गन बोले मुस्काई, निज मुख मुकुर बिलो कहु जाई। मोह के कारण मुनि की बुद्धि नष्ट हो गई थी। इससे वह राजकुमारी को गई देख बहुत ही विकल हो गए, मानो गांठ से छूटकर मणि गिर गई हो। तब शिव जी के गणों ने मुस्कुराकर कहा, जाकर दर्पण में अपना मुंह तो देखिए। अस कही दो भागे भय भारी, बदन दिखे मुनि बारे निहारी। भेषु बिलो की क्रोध अति बाढ़ा, तिनहि सराप दीने अति गाढ़ा। ऐसा कहकर वे दोनों बहुत भयभीत होकर भागे। मुनि ने जल में झांककर अपना मुंह देखा। अपना रूप देखकर उनका क्रोध बहुत बढ़ गया। उन्होंने शिव जी के उन गणों को अत्यंत कठोर श्राप दिया। बोल दो सियापत रामचंद्र की जय। हो निशाचर जाय तुम कपटी पापी दो, हंसहु हमहि सो लेहु फल, बहुर हंसहु मुनि को। सियापत रामचंद्र की जय।